औलाद पता नहीं किस इंजेक्शन का नाम है पता नहीं किस दवाई का नाम है कि बाप सारा दिन थका हारा भी आए ना छोटा सा बच्चा सीने पे चढ़ता है ना तो सारे दुख दर्द भूल जाते हैं ये पता नहीं औलाद किस इंजेक्शन का नाम है ऐसे नहीं अल्लाह ने फरमाया कि इन अमवालुकुम व औलादुकुम फितना कि तुम्हारी औलाद फितना है इसकी मोहब्बत नहीं बर्दाश्त होती हल्की से भी चोट लग जाए ना तो माँ बाप से नहीं बर्दाश्त होती एक वो बेटी एक वो लड़की जिसने एम ए बी एम एड एम एस सी पत्नी क्या कुछ किया तो माँ सुबह आवाज़ लगाती कि बेटा उठ जा तो बेटी पता क्या कहती कि अम्मा कोई नहीं कर लूँगी मैं तो माँ कहती कि बेटा ये तो तेरा घर है जब ससुराल जाएगी ना तो वो नहीं बख्शेंगे तुझे लेकिन वो कहती नहीं अम्मा माँ बाप का घर है तो उसकी आदत है नहीं उठती दिन को बारह बजे एक बजे उठती तो शादी हुई उस बेटी की पढ़ी लिखी लाडों के साथ ज़िंदगी गुजारी ऐश परस्ती के साथ ज़िंदगी गुजारी तो जब ससुराल गई तो नई नई शादी थी सास ने आवाज़ लगाई नहीं उठी शोहर ने आवाज़ लगाई नहीं उठी लेकिन मैं ये हकीकत जाने मैं गारंटी के साथ ये बात कहता हूँ कोई भी बंदा मेरी इस बात को जुटलाएगा नहीं वो बेटी जो माँ की आवाज़ पे नहीं उठती थी वो बेटी जो अपने आयाश परस्ती ज़िंदगी में मगन थी जब उसको अल्लाह ने औलाद दी ना तो रात के दो भी बजे होते थे ना हल्की सी बच्चे की आवाज़ आती वही बेटी जो ना माँ के कहने पे उठती थी ना शोहर के कहने पे उठती थी सारा जहान सो रहा है लेकिन वो बेटी अपने बच्चे की आवाज़ सुनती है तो एकदम से झटके से उठ जाती हाय अल्लाह मेरे बच्चे को क्या हो गया है तो मेरे भाइयों माँ बाप की खिदमतों का उनकी मोहब्बत का उनके प्यार का सिला हम नहीं दे सकते कुछ भी नहीं दे सकते अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है कि तुम्हारे माँ बाप जो मर्ज़ी कह दें उनको उफ तक नहीं कहना और हम क्या कहते हैं नौजवान बच्चे दो क्लासें पढ़ जाएँ तो माँ बाप के सामने भौंकने लग जाते हैं अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है कि फ़ला फ़लातकमा उफ अपने माँ बाप को उफ भी नहीं कहना अब मुफसरी ने इसकी तफसीर की कि रुई का गाला होना रुई का गाला इतना सोता है कोई वजन नहीं है उसको किसी जगह पर रख के उसको फूक मार दो और वो उड़ जाए इसका मतलब है है उफ कितना जोर लगता कुरान मजीद में रब ने फरमाया कि अपने माँ बाप को उफ तक भी नहीं करना चाहे वो जो मर्जी करते रहे और यहां पर तो बच्चे कहते हैं कि अब्बा तुझे पता ही कोई नहीं किसी शेर का अम्मा तुझे तो पता ही नहीं किसी शेर का और बदबक तेरे माँ बाप तो तब तेरी बोली समझ जाया करते थे जब तू बोल ही नहीं सकता था आज तुझे ज़ुबान लगी तो तू कहता है कि अम्बा तुझे पता ही कोई नहीं है हैं अम्मा तुझे पता ही कोई नहीं है तेरे माँ बाप तो तब तेरी बोली समझते थे तब तू रोता था तेरी माँ को पता लग जाता था कि मेरा बेटा किस वजह से रो रहा है आज तुझे ज़ुबान लगी तेरे माँ बाप तुझे बेवकूफ़ नज़र आने लग गए माँ बाप वो दरख्त हैं जिसका साया अगर एक दफ़ा छिन जाए ना तो दोबारा नहीं मिलता दुनिया की हर चीज़ मिल जाएगी मैंने ये घड़ी पहनी है मैं ख़राब हो जाए मैं ये दोबारा ले सकता हूँ मैंने अंगूठी पहनी है दोबारा ले सकता हूँ मैंने लिबास पहना दोबारा ले सकता हूँ बीवी बच्चे भी दोबारा मिल जाएंगे यार दोस्त मिल जाएंगे मेरे भाइयों मैं कसम उठा के कहता हूँ माँ बाप चले जाएं तो दोबारा नहीं मिलते ये जिंदगी में एक बार आते हैं बार बार नहीं आते तो माँ बाप की कदर करें यार उनको रुल्हे ना एक डॉक्टर साहब के पास ना एक बूढ़ी अम्मा गई जाकर कहने लगी कि डॉक्टर साहब उम्र का पिछला है पहर है बीमारियां बहुत लग गई तो कोई दवाई बताए कि मैं ठीक हो जाऊं सेहत याब हो जाऊं तो डॉक्टर साहब कहने लगे कि अम्मा तुझे ये ये बीमारी है तो तू ऐसा करना कि घर जाके ना ये दवाई दूध के साथ खा लेना तो बूढ़ी अम्मा जो है वो रो के कहती डॉक्टर साहब ठीक है मैं दूध के साथ खा लूँगी लेकिन डॉक्टर को क्या पता कि उस अम्मा के दिल पे क्या गुजर रही है कि डॉक्टर साहब आप दूध की बात करते हैं मेरे बच्चे तो मुझसे पानी भी नहीं पूछते मेरे बच्चे तो अपनी बीवी में मगन है वो तो अपने बच्चों में मगन है मुझसे पानी नहीं पूछते अब दूध की बात करते ठीक है डॉक्टर साहब मैं पी लूंगी लूगी तो भाई माँ बाप का बदला नहीं दे सकते हम जो मर्जी हो जाए एक साहिब ने अपनी माँ को सत्तर हज हज करना कोई आम बात नहीं जिन्होंने हज किया उनसे पूछे कितना एफर्ट होती है कितना मुशक्कत होती है एक साहिब कहने लगे सत्तर हज मैंने अपनी माँ को अपने कंधों पर उठा के हैं तो हज़रत बताइए मैं उनका कर्ज दे चुका तो आज आई बचे नहीं कर्ज तो बड़ी दूर की बात है जब तेरी माँ ने तुझे हंस के एक मरतबा देखा था तो अभी तक उसका कर्ज नहीं उतार सका तो बाकी की बात करता है